सो गाइस आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं Vivo V27 को। देखते हैं क्या क्या मिलता है इसके अंदर। ओपन करते हैं बॉक्स को, फटाफट से करते हैं इसको ओपन। सो पहले दिखता है हमें फ़ोन, इसको रखते हैं थोड़ा सा साइड में। फिर देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है हमें। एक केस, ये चार्जर है 66 वॉट का, ये है केबल, ये है सिम इजेक्टर टूल। इनको रखते हैं साइड में। देखते हैं फ़ोन को। फ़ोन काफ़ी स्लिम है, ब्लू कलर में है, बहुत ही शानदार फ़ोन है ये। इसको करते हैं बूट। सो बूट होता है हमारा फ़ोन Vivo 5G। थैंक यू माय वॉचिंग।